प्लेन के जाने के बाद हमारे प्लेन को भी सिग्नल मिल गया रनवे की ओर जाने का। बेंगलोर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भारत का सबसे बड़ा और सबसे व्यस्त एयरपोर्ट में से एक है, इसलिए यहाँ पर इतनी ज़्यादा संख्या में एरोप्लेन पार्क है जिसका मैं गिनती नहीं कर पा रहा हूँ। तो अभी हम रनवे पर आ चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको कहा था बेंगलोर में क्लियर टेक ऑफ दिखाने वाला हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हो प्लेन धीरे धीरे अपनी स्पीड बढ़ा रहा है और लगभग 250 किलोमीटर पर आवर की स्पीड में ज़मीन छोड़ देगा। प्लेन अभी ज़मीन छोड़ चुका है। इस दौरान बहुत से लोगों के कान